अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे और आपके परिंदे भी ठीक होंगे। आज मैंने अपने बजीज़ को डाला है सॉफ्ट फूड। सॉफ्ट फूड में दिया है मैंने इनको कैरेट और बीट रूट। देखें कितने शौक़ से मेरे बजीज़ ये सॉफ्ट फूड खा रहे हैं। आप भी अपने पेरेंट्स को वीक में एक दिन ज़रूर सॉफ्ट फूड दिया करें। थैंक यू।